हाय किड्स एंड वेलकम बैक टू द न्यू वीडियो। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। आप सबकी बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने बहुत सपोर्ट किया है और आपने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है। इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। आज किड्स फिर इस मिट्टी में देखने जा रहे हैं कुछ टॉयज़ आपके लिए और ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। एंड तक देखिए और साथ में बने रहे। थैंक यू। लेट्स गेट स्टार्टेड। और देखते हैं इस खेत में कि है कुछ कि नहीं। तो जाते हैं जैसे आप देख रहे हैं। तो देखते ये क्या है। ओह 1 2 3 4 तो टायर से, लेकिन ये चीज़ क्या है। ये वाला टायर, ये वाला टायर अंदाजा लगाओ बच्चों ये क्या है। वाह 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 वाह, ये तो ट्रैक्टर है। वाह, नीला और सुर्ख ट्रैक्टर। और देखो स्टीयरिंग, वाह ब्लू स्टीयरिंग भी है साथ में। लेकिन बच्चों पीकर ना खरियो, मैंने ठीक करना आता है। ये मैं ठीक करूँगा आपके लिए। और जा रहे अगले शिकार की तरफ। कुछ मिलेगा भी कि नहीं। तो जाते हैं और इनको कलेक्टिंग बॉक्स में पहले रख देते हैं। चलो प्यारे बच्चों, ये तो ट्रैक्टर है और रख दिया कलेक्टिंग बॉक्स में। और आगे जाते हैं कि हमें क्या कुछ और मिलता है कि नहीं। तो चलना शुरू किया है और ये देखो। तो चलिए किड्स आप बताइए ये क्या हो सकता है। ये क्या है। ये शायद गाड़ी का नंबर प्लेट है। नहीं, ये टायर्स पहले उठा देते। ये टायर्स 4 टायर्स वाली गाड़ी है ग्रीन कलर की। ओ यार, ये टायर्स तो ओ ये पूरा इंजन है मिट्टी में बहुत गंदा किया है। देखो पूरा इंजन रख देते कलेक्टिंग बॉक्स में और इसको उठा देते हैं। ओ ओ इतना भारी। वाह, ये तो पुलिस कार है बच्चों। देखा, मैंने कहा था ना इंटरेस्टिंग होने वाली है। पता भी नहीं चलेगा कि ये है क्या। आगे जाते हैं और इसके ये देखो। चलो बच्चों ये बताओ ये क्या हो सकता है। देखो देखो, ये एक टायर है और कुछ नज़र आ रहा है। बिल्कुल ये ब्लैक टायर नहीं और ये ग्रीन। पावर पावर, वाह वाह। एक टायर की कमी है लेकिन हम उसको फिट करेंगे आपके लिए। किड्स प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और पहले से भी मैं आपके सपोर्ट का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ। धन्यवाद। और ये नेक्स्ट, वाह ये क्या है। ये तो कुछ घर सा लग रहा है। नहीं, ये तो घर नहीं है। पहले इस ब्लैक चीज़ को उठा के रख देते हैं, फिर इस चीज़ को। ये क्या हो सकता है बच्चों। ये तो मेरी समझ से बाहर है। आप बताइए जी ये क्या हो सकता है। ये क्या है। चलो, ओह ये तो एक्सीवेटर है। जेसीबी एक्सीवेटर है। और निकाल लेते हैं कि है कुछ के नहीं इंजन वाला पार्ट। यस, वाह यस, टेन टेन। एंड डोंट वरी, इसको रिपेयर करना मुझे आता है। और चलते आगे जाओ, आगे जाओ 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 और देखते जाओ है कुछ के नहीं। तो प्यारो बच्चों, यस ये तो मोटू पतलू है। बैनर है कि कुछ है। ये तो मुझे बॉक्स लग रहा है। लेकिन ये टायर यहाँ पे क्या करे। 1 2 3 और ये 4 तो टायर से। लेकिन इसको वाह वाह, ये तो कुछ बड़ा चीज़ है। वाह वाह, लुक कितना खूबसूरत डंपर है। बेचारों को उठाया और रख दिया। डोंट वरी मोटू एंड पतलू। यस, वाह ये इस डंपर की है ट्रॉली। देखो येलो कलर की। और जाते हैं आगे। गो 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 गो, मोड़ो मोड़ो इसी तरफ देखो। ये देखो, वाह पिंकी पिंकी। और ये लो ढक्कन। ये ढक्कन क्या हो सकता है बताओ। लाइक करना, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। ये बच्चों पिंक कलर है। पिंक कलर के टायर। ये भी पिंक कलर, ये भी पिंक कलर। 4 टायर। अब इसकी बारी है। ये क्या है। वाह, लेना मजनू ने दिवधा से एक घर कर है। ये चीज़ क्या है। वाह, ये भी तो डंपर है। टिप्पर है टिप्पर। और अब जाओ देखो देखो इसकी ट्राली किधर गायब है। ये देखो ये देखो, ये है इसकी ट्राली। अब क्या करना होगा। इन सारे गाड़ियों को अब करना होगा ठीक। और बने रहिए मेरे साथ, अब इसका ठीक करना भी बाकी है। तो चलो बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे मेरे सोनियों, अब जाते हैं इनको ठीक करने। ओके तो चले जी। अब हर एक गाड़ी के पार्ट्स को अलग अलग करके रख दिया। ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5 और ये 6। अब एक इसको 1 बाय 1 ठीक कर देते हैं। तो बने रहिए और देखते रहिए कि हम इसको कैसे ठीक करेंगे। तो ये पहला वाला है, ये पुलिस कार है। इसको सबसे पहले क्या करना है इसकी टायर्स ये जो है इसको फिट करना होगा।
तो ये हो गई ठीक। अब ये दूसरा टायर इसको इस तरह से करना है, ये जगह है और ये टायर्स हैं, तो इसको भी इधर से ठीक करना है। और अब उसका बॉडी पेट करना है इसको। तो ये जी हो गया फुली इसका बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल फिट ठाक। आप देख सकते हैं ये एक फुली इसका है जी, अब हो गया ठीक। अब दूसरी बारी है इस मोटू पतली वाले डंपर का, ये इसके टायर्स। तो चलिए पहले कर देते हैं टायर्स इनके ठीक। ये एक टायर को दूसरे के साथ फिट बाउंड बना के करना है। तो ये हो गई एक जोड़ी। अब करना होगा इन दूसरी जोड़ी को ठीक। बिल्कुल इजी है, सिंपल है बच्चों, और देखो मज़े लेते जाओ। सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना मत भूलिए। ये हो गई दूसरी जोड़ी। अब क्या करना है, इस वाले पोर्शन को उल्टा करके इधर से ये पेट करना है। तो ये हो गई एक। अब करना है पीछे वाले टायर्स को ठीक। तो ये हो गई दूसरी जोड़ी ठीक। अब इसकी जो ट्राली है इसको करना है क्या, इसको इसके पीछे से जोड़ना है। ये वाले जगह जो है ना, ये इसको इन्हीं जगहों से बांध के रखना है ठीक से। देखो, अब देखो ये इस तरह से, ये इस तरह से। तो हो गई मोटू पतलू वाली डंपर भी ठीक, आप देख सकते हो। अब नेक्स्ट बारी है इस वाली की। तो इसका भी पिंक टायर्स है, ग्रीन ट्राली है और ये ऑरेंज कलर एंड येलो कलर की ट्रक है। तो ठीक कर देते हैं, पहले पिंक टायर्स को जोड़ देते हैं। बिल्कुल आसान और सिंपल सी चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं बच्चों। इनको भी ठीक करना है। तो ये हो गई एक और ये हो गई दो। अब इसको भी उसी तरह से, ये देखो, ये इधर से पीछे वाली टायर तो हो गई ठीक। अब ये दूसरी जोड़ी है जो आगे वाले टायर्स हैं, इसको भी हो गई ठीक बिल्कुल। अब ट्राली की ये जगह और ये जगह, ये ट्राली के लिए, ये ट्राली इधर से देखो, ये इधर से इनको ठीक करना है। तो चलो बच्चों, और इस तरह से हो गई ठीक। ये एक और गाड़ी हो गई ठीक। अब बारी है ट्रैक्टर की। ट्रैक्टर का क्या करना है ट्रैक्टर के पीछे वाले टायर आप जानते हैं तो बड़े होते हैं, ये बड़ा वाला टायर जो है ये पीछे वाला होता है। हो गई ठीक। अब क्या करना है, अब आगे वाले छोटे टायर्स इसको ठीक करना है। हो गई ठीक। अब ट्रैक्टर को यूं उल्टा करके इन्हीं जगहों में से ये जोड़ना है। ना कर कहीं टूट ना जाए। ये हो गई ठीक। और ये भी अब हो गई ठीक। अब पीछे वाले टायर्स को अपनी जगह से, इन्हीं जगह से करना है ठीक। ये आपकी ट्रैक्टर टाटा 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 जाओ मेरे ट्रैक्टर। अब ये आप तो जानते होंगे ये क्या है, ये एक एक्सीवेटर है। बिल्कुल आपने सही कहा, आप तो माशाल्लाह बहुत सही है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। ये हो गई ऊपर वाली सिस्टम, और ये जो दो येलो चीज़ें हैं ये इधर एक करना है, ये एक इधर करना है। तो चलो शुरू कर देते हैं, इनको भी जोड़ लेते हैं। इसकी भी जगह है, देखो आसान।
हो गई पिट बिल्कुल, मिट्टी से गंद है बिल्कुल। आप देख सकते हैं मिट्टी लगी हुई है, क्योंकि तो मिट्टी में थे ना, हमने उठाए। अब ये इसकी बारी है, इसको कैसे पिट किया, इसको भी ऐसा करना होगा। इधर से ये ऐसे, लेकिन अब इसकी मुंह कहाँ गई? मुंह भी है, डोंट वरी किड, डोंट वरी। लेकिन ये क्या चीज़ है? मुंह किधर है? इसकी मुंह किधर है? और ये जो है ये इधर का है, ये पीछे वाला इधर है। तो करना कैसा है? ऐसा बिल्कुल हो गया ठीक। टेन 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 टेन। यू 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 कोई भी काम हो कंस्ट्रक्शन के रिलेटेड, एक्सीवेटर के रिलेटेड, बताइए बताइए। तो अब करना है ठीक इसके मुंह। तो ये हो गई इसके मुंह। अब देखो, काम बताओ, काम दिखाओ और काम करो। बिल्कुल बिल्कुल, हम जल्दी में है काम करने के लिए। आखिरी डाइस बची है और ये है हमारा एरोप्लेन। बिल्कुल ठीक ठाक लग रहा है, लेकिन नहीं, टायर नहीं है और टायर को ठीक करना है। एक तो ऑलरेडी है और ये एक ब्रोकन है, तो इसको रिपेयर करना बच्चों मेरे लिए मुश्किल काम नहीं। और ये हो गया आपकी एरोप्लेन। तो चले जहाज़ में उड़ते जाओ। लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो। थैंक यू, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।